हेलो दोस्तों, मैं हूँ कैट। जैसा कि आप लोग मुझे जानते हैं, आज से मैं बच्चों के साथ यूट्यूब चैनल पर खेला करूँगी और मैं अपने बच्चों के साथ घूमने भी जाया करूँगी। सबसे पहले तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और मेरे आइकन पर करें ताकि आप मेरे साथ घूम फिर सकें और एंजॉय कर सकें। तो आइए चलिए शुरू करते हैं। शानदार म्यूजिक चैनल को लाजमी सब्सक्राइब करें ताकि मेरी तमाम आने वाली वीडियोस आपको मिल सकें। तो बच्चों, मुझे प्यार से मनु अंग्रेजी कहते हैं। मेरा नाम कैट है। मुझे प्यार से कैटो भी बुलाया जाता है। तो बच्चों, आज आपने क्या सीखा?